हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं एक ऐसी होम रेमेडी लेके आई हूँ जिसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। और आपको पता ही है कि इस चेंज वेदर में हमें सबसे पहले कोल्ड एंड कफ़ी होता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास यहाँ किशमिश है और शहद है। और आपको तो पता ही है कि किशमिश और हनी में तो भर भर के न्यूट्रिएंट्स होते हैं। यहाँ मैंने एक खाली कंटेनर लिया है, ये गिलास का कंटेनर है और इसमें मैं किशमिश को फिल कर रही हूँ। इन दो इंग्रेडिएंट से इस बनने वाली होम रेमेडी को हम तैयार करेंगे। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे किशमिश को हाफ कंटेनर तक फिल कर लिया है। अब मैं इसमें शहद डाल रही हूँ। शहद को अच्छे से पूरा इसमें डालना है जिससे कि ये पूरी किशमिश सोक्ड हो जाए। किशमिश और हनी के फ़ायदे आप सब जानते हैं। हनी के अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है, हनी के अंदर एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ भी होती है। और किशमिश में भी काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। फ्रुक्टोज़ होता है, ग्लूकोज होता है भरपूर मात्रा में, आयरन, पोटेशियम, कैल्शियम, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, मैग्नीशियम, सेलेनियम, एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन ए, B6, काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स में पाए जाते हैं। अब मैं और किशमिश को लेके ऊपर तक फिल कर रही हूँ। फिर मैं ऊपर से और इसमें हनी डालूँगी। हमें यहाँ किशमिश को पूरी तरह सोक करना है। ये एक ऐसी पावरफुल मेडिसिन बनकर रेडी हो रही है जो आपके इम्यूनिटी पावर को इंक्रीज़ करेगी, आपको कई बीमारियों से प्रोटेक्ट करेगी। और कुछ ही मिनटों में देखिए ये इजी और बेनिफिशियल एनर्जी स्नैक बनकर रेडी हो गया है। बस इसको आपको डेली मॉर्निंग में खाली पेट 1 स्पून भरकर लेना है और 1 स्पून में 5 से 8 किशमिश आपको लेनी ही है। जब आप इसको रेगुलर खाएंगे तो आपको कोल्ड और कफ में बहुत रिलीफ मिलेगा। आपको कुछ ही दिनों में फ़र्क दिख जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने किशमिश को अच्छे से सोक कर लिया है शहद में। ऐसी पावरफुल मेडिसिन बनकर रेडी हो गई है जो आपको कई बीमारियों से रिलीफ देगी। देखिए ये बहुत इजी रेमेडी है जो आपको कोल्ड और कफ से बचाएगी। जो बार बार आपको कोल्ड और कफ होता है उससे आपको धीरे धीरे करके छुटकारा मिल जाएगा। ये होम रेमेडी हमें अंदर से स्ट्रॉन्ग बनाती है। ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाएगी और काफ़ी सारी बीमारियों से आपको प्रोटेक्ट करके रखेगी। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपके लिए थोड़ी सी भी यूज़फुल है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।